गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स। कल हमने हमारी जो इंग्लिश रीडिंग बुक है, कल हमने उसमें वॉवेल आई वाली वर्ड्स की रीडिंग की थी। ओके, ये वॉवेल आई है और आप देख सकते हैं कि हाउ मेनी वॉवेल्स कितने होते हैं, ये मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ। ये देखिए, हमारे 5 वॉवेल्स होते हैं। ओके, ए, ई, आई, ओ, यू। ओके, अगेन ए, ई, आई, ओ, यू। ये 5 वॉवल्स हैं और हम डेली इसका रीडिंग कर रहे हैं और राइटिंग कर रहे हैं। ओके, एक एक साउंड वर्ड हम लेके उसके वर्ड लिखते हैं, फिर हम उसकी रीडिंग करते हैं। चलिए, तो टुडे वी विल राइट वॉवल आई। आज हम साउंड ऑफ वॉवल आई के वर्ड लिखने वाले हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने एक नोटबुक प्रिपेयर करके रखी है। ओके, तो देखिए मैंने यहाँ पे कुछ वर्ड्स भी लिखे हैं। ये साउंड ऑफ वॉवल आई है। ओके, तो आपको इसको स्लोली लिखना भी है और इसको रीड भी करना है। चलिए, लेट्स वी स्टार्ट। PIN, पिन। लुक हियर, ये देखिए, ये आई साउंड वर्ड है। ओके, सो वी विल राइट हियर PIN, पिन। ओके, PIN, पिन। नेक्स्ट, INK, इंक। ओके, आई का साउंड बेटा ई होता है। आई का साउंड आई भी होता है और आई से हम ई भी रीड करते हैं। INK, इंक। ओके, INK को क्या रीड करेंगे? इंक। INK, इंक। ये देखिए, ये मैं साउंड वर्ड के नीचे अंडरलाइन कर रही हूँ ताकि आपको बहुत अच्छे से लर्न हो जाए कि ये वॉवेल आई है। नेक्स्ट देखिए, BIN, बीन। BIN, बीन। ओके, नेक्स्ट SIT, sit. So we will write here slowly SIT, sit. Okay, it's a sound of vowel I. Okay, next देखिए, FISH, fish. Okay, so we will write here FISH, fish. Okay, it's a sound of vowel I. मैं आपको बार बार आपको रिवाइज करवा रही हूँ ताकि आपको बहुत अच्छे से लर्न हो जाए। आफ्टर फिश आप देखिए, BIG, बिग। ओके, सो वी विल राइट हियर बहुत स्लोली, BIG, बिग। ओके, BIG, बिग। इट्स अ साउंड ऑफ वॉवल आई। तो आपको इसी तरीके से आपको जो आपकी एक नोटबुक है, 4 लाइन की नोटबुक है इंग्लिश की, आपको ऐसे हेडिंग डालना है वॉवल आई एंड साउंड वर्ड AEIOU, और फिर आपको आई वाले वर्ड्स लिखना है। ओके, और आपको इसको रीड भी करना है, इसको लर्न भी करना है ताकि आपको साउंड ऑफ वॉवल आई के वर्ड लर्न हो जाएं और आपको बहुत अच्छे से आपका जो है रीडिंग क्लियर हो जाए। थैंक यू।